27 जनवरी माई बर्ड सेटअप कॉकटेल। बहुत अच्छा क्वालिटी का, देखो बहुत अच्छे क्वालिटी का कॉकटेल है। माई ब्रीडिंग सेटअप बहुत अच्छा क्वालिटी का कॉकटेल और पैरट है। ये देखो सनफ्लावर सीड्स है। ये ब्लैक मिलेट है, ये सनफ्लावर सीड्स है। देखो कॉलोनी कितना, देखो 2 पेयर कॉकटेल है। एक तीन ग्रे वाला और एक लुटिनो का फीमेल है। लुटिनो कॉकटेल का बजिस देखो बहुत अच्छा कलर का, बहुत क्वालिटी का है। देखो अच्छा क्वालिटी का ये देखो लोकबाड़ की कॉलोनी है। अभी 5 पेड़ है। रोजी 2 पेड़, फिशर 1 पेड़, लुटिनो फिशर 1 पेड़ और ब्लू मास 1 पेड़ है। अभी इनको भी खाने के लिए ब्लैक मिलेट और दाना सनफ्लावर सीड्स और पानी दिए हैं। इनको रात को ठंडा लगता है इसलिए बल्ब लगाए हैं। देखो ये कॉलोनी खाली है, ये लोकबाड़ का कॉलोनी है। ये 25 और कॉकटेल का है।